दोस्तों ये राजदूत बाइक जो आप देख रहे हो ये 1995 मॉडल है। और ये जो है अब तक इसके जितने भी पार्ट लगे हैं सारे जेन्युइन लगे हैं। राजदूत बाइक है ये जो आप देख रहे हो, और ये 1995 मॉडल है। और इसकी खासियत ये है कि इसके इंजन जो है, इंजन का एक भी पार्ट अभी तक चेंज नहीं किया गया है। इंजन कंपनी का असेंबल्ड है। आज तक इसका इंजन खुला नहीं है, कोई रिपेयर नहीं हुई इसकी, कोई पिस्टन वगैरह या कुछ भी पार्ट इंजन में नया नहीं डला है। कंपनी का असेंबल्ड इंजन है। और इसका साउंड हम आपको आज चेक कराते हैं। 1995 मॉडल ये राजदूत बाइक है जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे। तो इसका साउंड हम आपको टेस्ट करवाते हैं आज कि कैसा इसका साउंड है। कंपनी का असेंबल्ड जो इंजन है। स्टार्ट करते हैं इसको। हाँ जी भैया, करिए स्टार्ट एक बार, जरा दिखाएं हम अपने दोस्तों को। ये देखिए